to learn one of the most interesting subjects of civil engineering, that is highway engineering. Highway engineering is a part of transportation engineering, which consists of roadways, railways, airways and waterways. Okay, so in the previous class we learned about its history, the Roman roads, the Mughal Empire, and the 20-year development plan which lead a successful road development in India. Okay, so आज हम 20-year plan पर first time जानिबा को जाऊचो the geometry design of highway. The geometry design of highway. Geometric design of highway. Highway geometric design काफी important role play करे when we try to construct a good highway, a good quality road. कारण geometric design यही word रूप में मैंने जानी पड़ती है. There are lots of calculations involved here. There are lots of calculations involved here. एठी हमें pavement width विषयरे जानिबा, right of way विषयरे जानिबा, the side distance, topography विषयरे जानिबा, तापरे horizontal and vertical alignment विषयरे जानिबा, the environmental conditions विषयरे जानिबा. ठीक अछि, तो प्रथम जो जिनसरा हम सिखिया को जे जाऊ छु, that is the design control and criteria. We will learn about the design control and criteria. Design control and criteria. Design control and criteria. Design control भीतर जो criteria सब अच्छी, सही सब criteria भीतर हमको जानिए पहले पढ़ी हो कहने के सही जिन स्वरूप ही धीरे-धीरे आपको हमें गुटे-गुटे step geometric design को complete करी जीबा. तो design control and criteria का सब उड़े important part जो होता अच्छी. That is the design speed. Design speed for a topography. Topography for sir, I am telling you. Topography for a the terrain condition, traffic condition. The area of traffic condition. Traffic condition for a design hourly volume capacity. Design. Hourly volume capacity and finally asuchi the environmental conditions. Okay, so design control and criteria भीतर जो पांच टी criteria आ सकती जहाँ को धोरी के नाम है प्रथम road design का first step complete करीबा दोसा आउटर रिपीट कर चुको दोसा design speed, topography, traffic conditions, design hourly volume capacity and environmental conditions. Out of these five, the most important point to be discussed is the design speed. Design speed alone can decide various things in highway design. कहने की जो भी design speed को हमें ठीक बाबरे calculation करी थी बा, ताने हमें super elevation में calculation करी परवा, the length of curve भी सोरे हमें calculation करी परवा, strength of road, the pavement thickness, the width of pavement, everything depends on one particular criteria, that is design speed. तुम्हें मैंने सतले रास्ता पे जा रास्ता साइडर जाऊँ तो वो के बाद रास्ते में जाऊँ तो वो सतल को किसी बोर्ड देखूँ तो वो सीधे लिखा ही थी वो the maximum limit for cars are 60 km per hour, bike are 40 km per hour, truck are 80 km per hour. तुम्हें चिंता करी जो जो सही रोड पाइन सही रास्ता डा पाइन सीधे कहीं की इस वो स्पीड या को प्रीडिफाइन करा दी जी कहीं की इंजीनियर सीधे लिखी जी नेशनल हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया कहीं की सीधी सही जिन सोड़ा को पुट करी चुनती जब तार सही था ला मैक्सिमम स्पीड तातु अधिक तुम्हें जाइ परिवो ना है ठीक अच्छे कारण सही था ला डिजाइन स्पीड सही डिजाइन स्पीड को नहीं किना जितने आमे माने सही रास्ता रे जाऊ चु ठीक अच्छे ना जितने को जिन सो आसुते को प्रथम एक्सीडेंट तातु रिड्यूस करी होगो सेकंड जो रास्ता रस तैयारी है तो जहाँ ऊपर तुम्हें गाड़ी नहीं की जाऊ चु रास्ता रो लाइफ टा भी काफी बढ़ी जाए
ठीक अच्छे लाइफटा भी काफी बढ़ी जाए कहीं कि जब तुम्हें भाव जो गोटे रास्तार गोटे ट्रकटा जाऊँच ट्रकटा कि हाल्का जिनसटा ना बहुत भारी जिनसटा अलमोस्ट टू थ्री टन्स रिनसटा इवेन बेसी अच्छे षोल चकिया ट्रक को जब कनसीडर करवा तो फोर फाइव टन जाऊँच फोर फाइव टन जो कहे स्टाटिक लोडटा स्टाटिक लोड मैंने गोटे रास्ता उपरे खाली ठिया है लोडटा आम ट्रकटा गोटे जगह खाली ठिया है ठीक अच्छे किंतु सेटा जब तुम्हें चलिबा स्टार्ट करिवो सेटा डायनामिक लोड हिजो से जिंसोडा डायनामिक लोड माने गुटा 5 टन रो ट्रकटा जाउची एक्सीलरेशन गुटा एसे पर्टिकुलर एक्सीलरेशन रहउची से डायनामिक लोड टा केबो 5 टन टा 10 टन हिजो केतला एंती बमबार्डमेंट होतो डायनामिक लोड पडतो ठीक अछि ना तो जतले से जिंसोडा अधिक हो जाय से माने जानि छथि इंजीनियर माने डिजाइन करिके ना जतले हाईवेटा डिजाइन करछथि सेतले से माने कहि छथि सेकि जे मैक्सिमम लोड टा हम रोड टा जो लोड सही परबो सेटा 80 किलोमीटर पर आवर स्पीड रे जदि ट्रक टा जाउची दैट इज द मैक्सिमम लिमिट सेतकि डायनामिक लोड सहीबार क्षमता अछि ताटू बेसी नाही आउ तापर भी 80 किलोमीटर पर आवर स्पीड जदि तुमे जाउछ ताटू अधिक जाउछ तबे तुम्हें मैंने प्रोन टू एक्सीडेंट ठीक अच्छे तुम्हें मैंने पूरा एक्सपोज हो गल हाँ आम एक्सीडेंट हो जाए तुम मैं एक्सीडेंट हो किसी टेंशन नहीं डिजाइन स्पीड इज नॉट फॉर यू ओके नेक्स्ट आसुच्छी टोपोग्राफी ओके तो टोपोग्राफी किसी जिनसा टोपोग्राफी सिंपली जो कह दि टेरेन कंडीशन मैंने जो भूतल अच्छी जो जमीटा अच्छे से जो तुम्हारा रास्ता या करी कौ टाइप जमी अच्छे मटर टाइप कौन माटी सोइल रो बियरिंग कैपेसिटी केते सेटी अछि सेटी पत्थर अछि पहाड़ अछि ना समतल एरिया अछि ग्रासलैंड्स अछि बेसी नदी अछि बाली अछि कोन अछि सेटी दीज आर ऑल द टेरेन कंडीशंस व्हिच अफेक्ट द कंस्ट्रक्शन ऑफ हाईवे ठीक अछि आ सेया सबुगा टोपोग्राफी अंडर आसे सेया सबुगा टोपोग्राफी अंडर आसे द थर्ड वन इज ट्रैफिक कंट्रोल की जिनसडा देखो तुम्हें मैंने रास्ता तैयारी करोसी मटेरियल कौन भी कंस्ट्रक्शन वर्क जो करा फोर दि पब्लिक है ना फोर दि पब्लिक तो बारिपदार जदि यही एरिया कौन सी जगह आमर जो रोड कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हम से प्रथम सर्वे करते सर्वे किए कत प्रकार हुए देख प्रथम सर्वे से लैंड सर्वे करेंगे मैंने जो जगह तुम्हें रास्ता तैयारी करवेल के ठीक अच्छे लेवलिंग करेंगे सेवेलींग कर सारे उठाणी गड़ाणी बहुत प्रकार थी सी पथर थी सफा करना पूरा मैंने समतल एरिया कर सी रास्ता तैयारी करुच फोर दि पब्लिक राइट ना तो पब्लिक जदि तार ठीक से यूज कर पारे आद्वारा जो लस हम सेंट्रल गवर्नमेंट को कि नेशनल हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया को कि इंडियन रोड कांग्रेस को दैट इज ए लस प्रोजेक्ट सीधा कथा तो से प्रोजेक्टा लस दब तुमको तो प्रोजेक्टा कंस्ट्रक्ट करके ना लाभ भी सब तो सब क्राइटेरिया को सर्वे कर सारापर से जानती जे ट्राफिक कंडीशन कौन सरकार केक अच्छा केक से यूज करेंगे तापर आउ गोटे बड़ क्राइटेरिया आसा ट्राफिक कंडीशन को इफेक्ट पकाचे जे से जो रास्ता आम तैयारी करूचे से हेवी व्हीकल के लाइट व्हीकल के ठीक अच्छे ना आम नेशनल हाईवे के यूज करवा मैंने मैक्सिमम हेवी व्हीकल्स यूज हम सब शगड़ गाड़ी कि सैकल वाला तो बेस जीवे ट्रक जीव बस जीव ट्राक्टर जीव ठीक अच्छे ना नेशनल हाईवे देखना ओके किंतु सही समय रे जदि हमें विलेज रोड को कैलकुलेशन माने विलेज रोड को जदि कंसीडरेशन नबा तबे विलेज रोड रे को जिंस जीव जो लाइट व्हीकल सब बेसी अछन जेंति कि हमर बाइक रहला साइकिल रहला लोक माने निज डेली लाइफ पे यूज करनते से रोड गाड़ी ठीक अछि ना हमर रोड केते प्रकार मु आगतर कहिथिलि द रोड इज डिवाइडेड इनटू 5 कैटेगरीज की का जगह नेशनल हाईवे स्टेट हाईवे मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड अदर डिस्ट्रिक्ट रोड एंड विलेज जो मीटर की मेन रोड हला दुई प्रकार ए मेन रो आमर जो सरफेस रोड आसफेस रोड में तीन टाइम रोड आस गोटे नेशनल हाईवे गोटे स्टेट हाईवे आ गए मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड आउ जो अनसरफेस रोड आसफेस रोड में आदर डिस्ट्रिक्ट रोड एंड विलेज रोड ठीक अच्छे ना तो जो मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड से हेवी व्हीकल टे चलाचल बेसी था जोटे यूज करते हेवी व्हीकल्स मैंने तो तार जो विड्थ रोक तार जो स्ट्रेंथ रोसे जिनसा बेस ओके ना तापर तुम्हें सेमती देख लो हाँ ये जगह टे ट्राफिक कंडीशन टे बेस अच्छे ट्राफिक होबार बेस चान्सेस अच्छे हेवी व्हीकल्स बेस यूज करेंगे ट्रक बस टे बेस यूज करेंगे तेज़े सेमती कंडीशन में तुम्हें मैंने रोड स्ट्रेंथ को भी सही हिसाब से रख तार विड्थ को भी सही हिसाब से रख सब गोटे गोटे डिजाइन क्राइटेरिया ठीक अच्छे ना फोर आसुच्छे डिजाइन आवरली वॉल्यूम कैपेसिटी डिजाइन आवरली वॉल्यूम कैपेसिटी सेन्टेन्स टा भी तुम्हें जापार किसी गोटे एमती जिनस जोटे आवरली वॉल्यूम को कैलकुलेट करली वॉल्यूम गोटे घंटा भितर के
ठीक अच्छे तो आवरली वॉल्यूम जो कैपेसिटी दा आसुची से जिनसटा को हमें डिटेल ले जानिबा ओके एबे हमें देखिबा डिजाइन आवरली वॉल्यूम कैपेसिटी एबे हमें देखिबा द डिजाइन आवरली वॉल्यूम कैपेसिटी द डिजाइन आवरली वॉल्यूम कैपेसिटी ठीक अच्छे एबे ए जिनसटा जानिबा तुम्हें सेंटेंस को नजर रख जे या भितरे किछि गुटे एम्ती डिजाइन बहुत हो छोटे कि आवरली वॉल्यूम को नेकि ना हो आवरली वॉल्यूम माने गुटे घंटा भितरे केते वॉल्यूम रहउछि ठीक अछि आवरली वॉल्यूम को नेकि ना रुत बसे जिंसडा तो हमें अभी देखिबा जे आवरली वॉल्यूम कैपेसिटी कहां को कहा जाय तुमे माने रोड रुपे ए पॉइंट रे किया छ ए पॉइंट रे किया है कि ना एतु तुमे माने कैमरा रे शूटिंग करबा स्टार्ट करबा ठीक अछि एटा ना रोड रे सेही सेक्शन रे जोंटा तुमे कैमरा रे शूटिंग करछ तो गुटे घंटा भितरे 1 आवर भितरे ए सेक्शन रु केतेटा गाडी पारोची दैट इज डिजाइन आवरली वॉल्यूम कैपेसिटी इन द सिंपलेस्ट फॉर्म जदि सिंपलेस्ट डेफिनेशन देबी तबे ए पॉइंट रे किया है कि ना तुम्हें जदि रोड रो सही सेक्शन रो सर्वे करूचो गुटे कैमरा रे देखुचो तने गुटे घंटा भितरे सही पार्ट रो केतेटा पारोची गाडी तने सही जो कैपेसिटी ता सही वॉल्यूम ता को कहा जाए आवरली वॉल्यूम कैपेसिटी एबे क्वेश्चन एटा आसे जे 24 घंटा भितरे में को टाइम टन जाई के ना सेटी सर्वे करबा एटा सबुडो बडो क्वेश्चन कारण पीक टाइम माने ट्रैफिक जतले तारो पीक रे थियो सबुडो अधिक ट्रैफिक ट्रैफिक सब बडे होबे थे 3 टा 2 टा टाइम रे सबुडो हाईएस्ट थाय एते हला 9 टा रो 11 टा सकाळ 9 टा रो 11 टा मॉर्निंग टाइम रे ठीक अछि मॉर्निंग टाइम रे गोटे नोटर वगैरह कहीं कि ए टाइम रे समस्त स्कूल कॉलेज ऑफिस समस्त जानते हो समस्त ही रोड को यूज करो आ सेकंड टाइम कोटा था पीक टाइम सेकंड पीक टाइम था 5टा रो 7टा इवनिंग टाइम ठीक अछि इवनिंग टाइम रे 5 रो 7 होला गोटे पीक टाइम कारण सकले ऑफिस रो स्कूल रो कॉलेज रो सब बडे पिला लोक माने आसंती और सही समय रे बेसी भीड़ होय लोक माने बोलते भी जानते किसी से समय ठीक अछि तो ए दुटा ना पीक टाइम या छोड़ा आउ जो टाइम रे आछे सेना ना सबु ट्रैफिक कम था सबु ट्रैफिक कम था टाइम पे कम था जदि हम देखिबा गुटे रो 3टा आफ्टरनून रे गुटे रो 3टा रे था आउ गुटे आफ्टर 9 एट नाइट ए दुटा कंडीशन रे ट्रैफिक ता सबु कम था ठीक अछि आमे माने की करबा ए जो 4टा टाइम मु कहली माने 9टा रो 11टा गुटे रहला गुटे रो 3टा रहला गुटे रो 3टा रहला 9टा रो परे जत रहला राती रे एवं 5टा रो 7टा जो टाइम रहला ए जो टाइम लिमिट करू छी एठो जे कोनोसी 5 घंटा को हम सिलेक्शन करबा जे कोनोसी 5 घंटा ठीक अछि 5 आवर्स हम रिकॉर्डिंग करके ना 5 आवर्स रे सिलेक्शन करबा ठीक अछि तो 5 आवर्स से जतकी आस्ती उधर 9टा रे 11टा भीतर तुम गुटे घंटा से ठिया लो एवं गुटे घंटा शूटिंग करो ठीक अछि तो सही शूटिंग टाइम रे सही घंटे भीतर सही सेक्शन रु जतेटा भी गाड़ी पारै थियो सही सेक्शन रु जतेटा भी गाड़ी पारै थियो तो डाटा तुम पाखे थिला धरो ए टाइम रे सेठ 17टा गाड़ी पारैला 17 नंबर्स हला बी टाइम गलो गुटे पर गलो बी टाइम रे सेठ 12टा गाड़ी पारै छी ठीक अछि सी टाइम रे समथि से 15टा गाड़ी पारै छी ओके डी टाइम रे समथि 20टा गाड़ी पारैला एवं नाइट टाइम रे ई टाइम रे से जगह रे धरो 5टा गाड़ी पारै छी ठीक अछि से टाइम रे 5टा गाड़ी पारैला ओके एबे की करबा हमें डिजाइन आवरली वॉल्यूम कैपेसिटी कम की कैलकुलेशन करनो एबे डिजाइन आवरली वॉल्यूम कैपेसिटी कैलकुलेशन करबा पई द एवरेज ऑफ ए प्लस बी प्लस सी प्लस डी प्लस ई डिवाइडेड बाय 5 एटि जहां भी आंसर बाहर हो दैट इज द डिजाइन आवरली वॉल्यूम कैपेसिटी दिस इज सो सिंपल ओके थोड़े डिजाइन आवरली वॉल्यूम कैपेसिटी कैलकुलेशन हो गला तुम पाखे गोटे डेटा आसी गला तापर तुम पे केते इजी हो जीवो सेठी ए जिनसटा जज करबा जे केते फ्रीक्वेंटली से रोडटा यूज होउची आउ यूज जदि भी होची ताने फ्रीक्वेंटली को टाइप रो व्हीकल यूज करचंती इट मे बी ए हेवी व्हीकल मिड रेंज व्हीकल और लाइट व्हीकल माने ट्रक बस बेसी आछंती किंबा कार ट्रैक्टर बेसी आछंती किंबा साइकिल मोटरसाइकिल बेसी आछंती ठीक अछि सेटा कैलकुलेशन हि सरला परे तुम्हें माने आराम से सेटी जज करि परबो सच कैलकुलेशन करि परबो जे रोड रो विड्थ केते होबा दरकार रोड टा रो स्ट्रेंथ केते होबा दरकार
पेमेंट रो थिकनेस केते होबा दरकार एई सब जिंस रोडटा को टाइप रो होबा दरकार है ना एटा गो मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड हो कि हाईवे हो किबा अदर डिस्ट्रिक्ट रोड और विलेज रोड से जिंस तुम आराम से कैलकुलेशन करि परबो ठीक अछि सो नेक्स्ट मूविंग फॉरवर्ड द विड्थ ऑफ पेमेंट मूविंग फॉरवर्ड टू विड्थ ऑफ पेमेंट सो एबे हम पढ़िबा विड्थ ऑफ पेमेंट विषय हम डिजाइन क्राइटेरिया विषय जानि गेले डिजाइन कंट्रोल ऑफ क्राइटेरिया विषय एबे से क्राइटेरिया को नै कि आकु केमति डिजाइन होउछे से जिंसडा बे देखिबा सो प्रथम आसे कि विड्थ ऑफ पेमेंट विषय ठीक अछि विड्थ ऑफ पेमेंट अंडर रे किछि माने तुमरो जो कंडीशन अछि रोड रो पार्ट टाइप पार्ट्स अछि सेई सब विषय हम जानिबा ठीक अछि प्रथम आम विड्थ ऑफ पेमेंट जानवा जो विड्थ ऑफ पेमेंट क्या कहा जाए ठीक अच्छे जी जिनस तुम ट्रांसपोर्टेशन में यूज हुए रोड रो सही सब है पेमेंट ओके कह जाए पेमेंट मोर जो ये रोडटा अच्छे ठीक अच्छे ये रास्ता ये रास्ता ये यूज कर सो यही पेमेंट ठीक अच्छे यहाँ पेमेंट तापरे एई जिनस का जगह रोजी एगाना शोल्डर एगाना शोल्डर या विषय टिके परे हमें डिटेल में जीवा सब पार्टिया विषय है एबे खाली विड्थ ऑफ पेमेंट केते टाइप ऑफ पेमेंट अछि और तार विड्थ केते केते अछि से देखबा हम तो ई तीनटा लोग ई चलो पेमेंट जहां ऑपरेटिंग ट्रकटा अछि कि बसटा अछि किसी भी अछि जिनस सेटा जीवा आसबा करे ओके ना एबे देखबा हम जिनस ते केते प्रकार पेमेंट अछि तार कैलकुलेशन की टाइप रो होए तो प्रथम आमे जानबा जे व्हाट इज ए सिंगल लेन पेमेंट सिंगल लेन विषय हमने जानना प्रथम ठीक है सिंगल लेन विषय देखो सिंगल लेन व्हाट इज अ लेन व्हाट इज अ लेन रास्ता रो जो पार्ट टारे तुम्हें माने गाड़ी फिर के जाऊ छो याडे से याडे सापो रकम जे जाऊ छो तुम मन का भीतर से गा जाने नहीं बट जो रास्ता रो जो पार्ट रे जाऊ छो गुटे जगह रे जाऊ छी एमे थोर रास्ता रा छी ठीक है एमे रास्ता रा छी एडी थोड़ा कोटीटा छी तलापटीटा अच्छे तो यहाँ गोटे लेटा गोटे लेटी गोटे ट्रक जाऊक्शन में गोटे ट्रक आसरेक्शन में इट इज अ टू लेन ठीक अच्छे आ सिंगल लेन कह सर जो सिंगल लेन कहि सिंगल लेन विषय यहाँ सिंगल लेन है यहाँ रास्ता अच्छे ये केवल जो गोटे डायरेक्शन अच्छे दैट इज ठीक अच्छे ये कौन सकता लेन ओके आम ये देखा ये जो सिंगल लेन का अच्छे यार विड्थ ऑफ पेमेंट कितने हो ओके देख प्रथम जमती कि मुझे कहली तुमको रास्ता तैयारी कले आम एटा रोडटा सी वेहिकलटा छोटा उपर दे ठीक अच्छे एबे अकॉर्डिंग टू आईआरसी मीन्स इंडियन रोड कांग्रेस द विड्थ ऑफ ए वेहिकल is maximum 2.5 meters अढ़े मीटर तार विड्थ रहा हुए कह रु विड्थ रहा हुए जो ट्रक रहा बस रहा तार धातु बड़ा आइटम किसी आसो ओके यही पर्यंत वेहिकल एंड रू नहीं शोल्डर स्टार्टिंग पर्यंत यहाँ हम 0.625 meters याडे भी 0.625 meters ताने कैलकुलेट करके ना कहो जे एट की कितने रहुची ताने कैलकुलेट करके 2.5 और 1.25 ताने 3.75 meters टोटल रहुची कहाँ रहो सिंगल लेन पेमेंट रहो 3.75 टोटल रहुची एबे सिंगल लेन परे एबे जीवा डबल लेन ठीक अच्छी एबे जीवा डबल लेन ओके एबे डबल लेन में कंडीशन किस अच्छी डबल लेन टू टाइप्स रो अच्छे ठीक अच्छे फर्स्ट हला विदाउट रेज्ड कर्व विदाउट रेज्ड कर्व ठीक अच्छे विदाउट रेज्ड कर्व व्हाट इज अ कर्व वेरी क्वेश्चन है व्हाट इज अ कर्व व्हाट इज अ कर्व एबे देखो तुम्हें माने एंता रास्ता रे जाऊ छो आ मुझे एग्जांपल कोई भी रोड रही तो एमकेसी हाईस्कल पाखे हो जो रास्ता अच्छी आम एमकेसी हाईस्कल ठीक फ्रंट रे जो रोडटा अच्छे से रोडटा के गोटे लेन अच्छी मझेरा ट्राफिक डिवाइडर अच्छे ये गोटे लेन अच्छे ये सब आम जो इलेक्ट्रिक पोल अच्छे सब लगे ठीक अच्छे यहाँ गोटे लेन
एटा सिंगल लेन ए डायरेक्शन में जाउची एटा गोटे लेन एटा ए डायरेक्शन में जाउची ए जो साइड रे रोड रो लास्ट में जो एंडिंग रे एया सब जो अछि एगा गोटे गोटे कर्व एगा कंक्रीट रो थाय कर्व इज ऑफ थ्री टाइप्स ठीक अछि कर्व रो थ्री टाइप्स अछि गोटे लोअर कर्व लोअर टाइप कर्व गोटे ला सेमी बैरियर टाइप गोटे सेमी बैरियर टाइप हमें कर्व फिसर को छोटा आउ लास्ट फाइनल वन इज बैरियर टाइप हेलो बैरियर टाइप तो कर्व का तीन प्रकार अछि लोअर टाइप सेमी बैरियर टाइप और बैरियर टाइप ठीक अछि ना एआर स्पेशल काम हो फिसर जे जदी कोनोसी बाइक बाइक हो कोनोसी व्हीकल ठीक अछि ट्रक बस जे भी हो सीए जदी निजो डायरेक्शन रो भटकी गेला माने एक्सीडेंट होबार चल संभावना रहिला तहे सीए गुटे लेन को चढ़ी गेना आरो लेन को चल जिवन ठीक अछि ना जदी आरो लेन को जाई छी तने फ्रंट टू फ्रंट कोलिजन होबार बहुत बेसी चांसेस छै बस बेसी चांसेस किछ 100% चांसेस जदी ए ट्रकटा डिसबैलेंस है कि ए लेन को पड़े गेला तने सामना रो जो ट्रकटा आसु छै बस आसु छै बाइक आसु छै जहां भी आसु छै ताको पूरा बेसी के चल जिवो तो फ्रंट टू फ्रंट कोलिजन जोंटा होची सेटा 100% चांसेस होची सही पई हमें लोअर सेमी बैरियर बैरियर ये तीन प्रकार कर्व यूज करू अकॉर्डिंग टू ट्रैफिक कंडीशन अकॉर्डिंग टू रोड रोड टाइप ठीक अछि ना बैरियर का सीसीडी हाईवे से यूज हुए और बैरियर का हमर 20 सेंटीमीटर को रेस को आई था 20 सेंटीमीटर हाइट था इतना ठीक अछि ना सेमी बैरियर का सेंटी 15 सेंटीमीटर और लोअर का 10 सेंटीमीटर रहा था लोटा 10 सेंटीमीटर था तो हमें अबे डबल लेन विदाउट रेस कर डबल लेन विदाउट रेस कर बिसरे जानवा जिस तरह है ना वेट डबल लेन विदाउट रेस कर बिसरे देखो ओके देखो तो डबल लेन में कोई भी पेमेंट कैरी कर पेमेंट ये पेमेंट हमें कैरी कर ले so this is the road eight gude vehicle asuchi jehetu double lane achi eti dui ta vehicle aibo okay ebe dekho okay dekho to eti ei part ta rahila shoulder eka ta rahila shoulder ओके हम को भी देखवार अछि जे यार वेट केत हो शोल्डर रेना ओके देखो तो हमें जानि छु आईआरसी कहू छी गुटे व्हीकल रो वेट केत हो 2.5 मीटर गुटे व्हीकल रो वेट केत हो 2.5 मीटर यार भी रहला 2.5 मीटर ओके दि मेटोइन टू व्हीकल्स जतला से माने ओवरटेक करू छथि निज को निज किंबा गुटे रास्ता ऊपर ठियाय छथि जदि सेटा डबल लेन रोड हे था ठीक अछि डबल लेन रोड हे थाय ताने समान को भीतर मिनिमम डिस्टेंस शुड बी 1 मीटर दि मिनिमम डिस्टेंस शुड बी 1 मीटर ठीक अछि आउ शोल्डर एज रो हमर व्हीकल एज पर्यंत रो एटा 0.5 मीटर निहाती रहिबा नेसेसरी 0.5 मीटर रहिबा निहाती नेसेसरी तो जदी कैलकुलेट करिवो देन दि वेट ऑफ दि पेवमेंट विल बी केते होछि कैलकुलेशन कर के ना पता देबे मते 2.5 मीटर 2.5 मीटर 5 1 6 1 7 मीटर 7 मीटर रहूची कहां पे रहूची एटा हला डबल लेन विदाउट रेस्ट कर ठीक अछि तो आउटर देखि दोची एटा डबल लेन अछि व्हीकल रो वेट थला 2.5 ताको भीतर मिनिमम डिस्टेंस रहू 1 शोल्डर एज को नहीं कि व्हीकल एज को जंतो 0.5 रो क्लियरेंस थी बात दरकार और क्लियरेंस तो दुई आड़े थी बात दरकार तने 0.5 प्लस 2.5 3 4 6.5 एंड 0.5 7 तो टोटल 7 मीटर हो को केस रे जदी रेस कर सती नथि वो कर टोटली प्रेजेंट नथि वो ठीक अछि तने सही केस रे 7.0 मीटर आइबो तारो विड्थ का एबे सही सेम जिंस रे कैलकुलेशन करिबा जदी विड्थ कर थी वो ताने कि तो एटी जदी को लिखि दी जे सही जिन सोडा जे जदी विथ कर्व थियो जदी दुई आडे कर्व प्रेजेंट थियो ताने सही जिन सोडा कियो तो एई जगह रे मु ऐड करिया पई चाहू छी कर्व एटी कर्व अछि एटा कर्व का बेटा दे दिया ना शोल्डर एज रे ठीक अछि दुटा कर्व दे दिया वाला एबे कर्व का केते हो कर्व का हो 0.25 आ एटीला 0.25 ताने 7.0 मीटर 7 मीटर का छोटा अछि
सेटा हम केते हि जीवो एबे कर बैठ कला परे एई टोटल लेंथ ला थिला 7 आ एटा हबो 0.25 0.25 7.5 मीटर टोटल ठीक अछि 7.5 मीटर टोटल आसे ओके एबे गुटे जिंस लिखियो हमे एटा टेबुलेशन तयार करबा दिस विल बी द लास्ट देखो टेबुलेशन तयार करबा हमे एटी पेवमेंट टाइप लिखि दबा पेवमेंट टाइप आउ एटी वेट ठीक अछि इंडियन रोड कांग्रेस रो रिकमेंडेशन अनुसार जदि सिंगल लेन थिवो सिंगल लेन जदि थिवो ताने सही जिंसटा टेनने जदि सिंगल लेन थिवो एटी ताने सेटा हमर 3.75 मीटर जदि डबल लेन थिवो हमें इना बाहर करले डबल लेन विदाउट कर जदि थिवो प्रतिवो ताने 7 मीटर जदि डबल लेन विथ कर थिवो विथ कर थिवो आंसर 7.5 मीटर रहिवो तीनटा में देखले एबे एबे जदि जदि सेटि इंटरैक्शन थिवो इंटरसेक्शन जदि थिवो सेटि जदि इंटरसेक्शन पॉइंट रहिवो तबे 5.5 मीटर रोड विड्थ निहाती थिवा नेसेसरी आ इंटरैक्शन परे जदि मल्टी लेन थिवो जदि मल्टी लेन थिवो तने की कंडीशन एटा जे 3.75 मीटर पर लेन जत्ते भी लेन थौ गुटे लेन रो मिनिमम विड्थ थिवा दरकार 3.75 मीटर जोंडे की सिंगल लेन रो हला रिकमेंडेड विड्थ ठीक अछि तो या परे हम रोड रो प्रत्येक पार्ट विषय रे जानिबा एम्बैकमेंट कोन कटिंग कोन से विषय रे जानिबा ओके सो दैट्स इट फॉर टुडेस क्लास See you tomorrow. Thank you.